The ambience looks perfect. Oh, thank you. Oh, wow, it's big. Yeah. Can I go inside? Yes. Oh, thank you. तो ये चीज़ें मेरे को काफ़ी अच्छी लगी है क्योंकि देखने नहीं मिलती और जो चीज़ें हमें देखने नहीं मिलती और हम दूसरी जगह जाके देखते हैं तो हमें काफ़ी मज़ा आता है। तो अभी मैं आपको कल रात वाला भी सीन बताता हूँ। रशिया में आके इतने इत्तेफाक हो रहे मेरे साथ जो पूरे मतलब इतने टूर्स किए मैंने इतने कंट्रीज में आज तक इतना मिला के भी सब में इत्तेफाक नहीं हुआ जितना रशिया में आके इतना इत्तेफाक हो रहा है मेरे साथ। दोस्त बनते जा रहे हैं और इनविटेशन मिलता जा रहा है। तो एक और मेरी फ्रेंड बनी दारिया नाम है यश इज हाय। सो एक तो कम लोगों को इंग्लिश आती है, सबको इंग्लिश आती नहीं है, इनको इंग्लिश आती है तो इसकी वजह से फ्रेंड्स बन जाते हैं। वही अगर इंग्लिश नहीं आती है तो फ्रेंड्स बनना पॉसिबल ही नहीं क्योंकि ट्रांसलेशन कौन यूज़ करेगा गूगल, ना मेरे को टाइम ना सामने वाले को टाइम। तो इंग्लिश आती है तो फ्रेंड्स इजीली बन जाते। तो हम कल रात में ही ऐसे फ्रेंड्स बने थे। मैं बताऊँगा बाद में स्टोरी, बैक स्टोरी। तो बैक स्टोरी तो बाद में बताऊँगा, लेकिन खास बात यह है कि शी इज़ द ओनर ऑफ वन ऑफ द बेस्ट स्टूडियो इन सेंट पीटर्सबर्ग ऑफ नेल आर्ट्स। या नेल आर्ट्स जो कि अनकॉमन रहता है इंडिया में, मतलब ठीक है कॉमन है बट फिर भी आप लोगों ने कभी वीडियोज़ वगैरह देखे नहीं होंगे बाहर की कंट्री में, बाहर के देश में नेल आर्ट्स वगैरह रेट्स वगैरह क्या होते हैं और कैसे सब परफॉर्मेंस होती है, क्लाइंट्स कैसे होते हैं, सब कुछ है। मैं बताता हूँ, इस जगह का नाम है पैशन शैम्पेन और ये मेरे हॉस्टल से ज़्यादा दूर नहीं है, नज़दीक ही है। तो इन्होंने इन्वाइट किया था कल शाम, रात में हम मिले थे और मैं आ गया, मैं बोला तैयार होके आ जाता हूँ क्योंकि हॉस्टल से नज़दीक है और कुछ नया चीज़ देखने मिलेगा और ओनर खुद बुला रही है। तो मैं आपको अभी ये टूर देने वाला हूँ, आप इन्जॉय करो। हाउ ओल्ड आर यू बाय द वे? I'm 27, सेम पिंच। दिस इज रिसेप्शन काइंड ऑफ थिंग राइट? द पीपल कम्स हियर एंड बुक देयर अपॉइंटमेंट। Yes. Okay. So what about this? This is our main room. Okay. Where we have some places for nail art, hairdressers. Okay. Okay, hairdresser. Only for girls, right? No. For men's also. Also men's come. Oh, it's a unisex. Not so many. Unisex salon. Yes. Okay. We always buy fresh flowers. Wow. Like today we got some new fresh flowers. Okay. Well, that's great. We're also that's nice. It for, to make here like a composition of this. That's flowers. Nice. And this is also our bar. We prepare some coffee and for the clients, soft drinks for our clients. Wow, and also that's champagne. Great. Champagne also. Yes. Wow. So all these are complimentary. Yes. मतलब रेट तो ज़्यादा ही होगा इसलिए इतना कॉम्प्लीमेंट्री मिल रहा है। Movies here. Movies while, where? Yes, while making their nails. Okay. They can watch movies. Movies and, on this television screen, right? That's great. Okay, I can show you one more room. Mm-hmm. And it's also one more room downstairs. Yes, we also have a little spa zone. Okay, spa. Like yes, for wow, that's nice. For the ambience looks perfect. Oh, thank you. Oh wow, it's big. Yeah. Can I go inside? Yes. Oh, thank you. We also make here some small parties for girls, like before great. A wedding, just with two or three people. Okay. You can come here with your friends or with your mom. Bachelor's your party kind yeah, of thing. Yeah, like bachelor's party. Yeah, that's fantastic. I mean, the ambience, the colorful, the vibrant, everything looks perfect and but you know, it's not so mesmerizing. Common, not so common in Russia and St. Petersburg. Okay, it's not so common. No. I think we're like a special one because we always try to make something different. Yeah, it is actually. And everything looks perfect. And what's this? The dry fruits over there. Okay. Yeah, some snacks, but. And what's that? It's like sauna, like Russian banya. Russian? Russian banya. Banya, businessman. Yeah, because it's not so, you know, it's a Nordic thing,
You don't have it in India, I think. Because what's that actually? It's heating. Okay. It's warm then, and you can. Okay, since there is very cold in Russia, so that's why it's. Yes. Okay. It's a Russian or Scandinavian thing. You can warm up your body, your skin, okay. And then all the treatments can be done better. Wow. So, the quality of treatments will be better after. Okay. It. इनका एक तरीका मेरे को काफ़ी अच्छा लगता है समझाने से लेकर यू नो हर चीज़ डिटेल में बताने का. और चीज़ें कितनी प्यारी है, मतलब ऐसी चीज़ें मैंने तो देखी नहीं है. नेल आर्ट ठीक है, कॉमन हो सकता है बड़ी बड़ी सिटीज़ में जैसे मैंने पहले कहा, बट ऐसा इंफ्रास्ट्रक्चर, ऐसा एम्बियंस और ऐसा यूनिकनेस, मतलब हर चीज़ का क्वालिटी के साथ भी ध्यान रखा गया है और पसंद आना चाहिए हर किसी को, उसका भी ध्यान रखा गया है. तो ये चीज़ें मेरे को काफ़ी अच्छी लगी है क्योंकि देखने नहीं मिलती, और जो चीज़ें हमें देखने नहीं मिलती और हम दूसरी जगह जाके देखते हैं तो हमें काफ़ी मज़ा आता है. तो बस वही बात है. Oh, you're so good at speaking on a camera. Oh, thank you. Here we also have a shower room. Okay. It's to prepare for the spa. Okay. And it's also like so rose and beautiful. Yeah, it's beautiful. So the color combination is perfect. If we talk about that teal green. Yes. And this rose, kind of rose color. Yeah. The color combination is amazing. And it's strange, but I'll also show you the toilet. The toilet. It's also special. Yeah, if it's a special, then I would love to see that. But it's, you know, it's very low here because... 6 feet? My height is 6 feet? Yeah. Okay, yeah, it's 5.10. Yeah, because this house is very old and you couldn't change here anything. So... Okay, this house is old. Yes, okay. This house is more than 100 years old. Are you kidding me? Yes. Are you kidding me? You told yes. No, oh wow, this is fantastic. Oh my god. So all the clients love to take selfies here. And yeah, it is a selfie spot. Yes, it's like selfie. It's kind of Instagram spot, I yes. must say. I must and say. We can often see our toilet room on Instagram. Oh. We have many bloggers. Bloggers, okay. Many Russian bloggers. Okay, okay. This is the first time an Indian blogger is visiting your studio, yes. right? Yeah. That's right. This part is not ready yet, but okay. we will get some new shelves here and it everything will be with cosmetics. Okay, Daria. Do you want maybe some coffee to go? No, we also I'm fine. Have cold coffee or lemonade. No, I'm fine. I'm absolutely yeah, really? Fine. Yeah, sure. Yeah, it's fantastic. Okay, so your staff is also like photographing. Yeah, sure, they are all beautiful because I chose them. Yeah, they are beautiful. It was very nice to meet you. Same here. Yes, I wish you all the best and a lot of adventures in the next 3 days in St. Petersburg. Yeah, sure. And I hope that you liked Russia and St. Petersburg. I loved Russia. And wish you a lot of subscribers. Oh, thank in you. India and all over the world. Thank you so much. And of course, I love your studio so much that even people in India would gonna love your studio. I hope. Yeah. Tell me about one thing, Daria, that what would be the rate kind of factors, like cost factors? Because of course, everyone would like to get interested on knowing the cost factor. For example, nail art. What would be the price of that nail art? It will be 3,500 rubles. 3,500 starting? Yes. What? Starting? Start price? Starting no, price? No, it's complete price of everything. It's okay, complete and price. And also included some coffee or champagne okay. and movie and everything. Perks. Yes, kind of it's like all included. Yes. And what about the for men's haircutting? 3,000. 3,000 rubles for yes. haircutting. 1 yes. ruble is equal to 1 rupiah. Matlab, same ho gaya. 1 rupee is equal to 1 ruble. That's ah, right. Yeah. Okay. 1 Indian. Is it expensive? For India? Yeah. Yes. But the studio like this, it is like okay, but it's not a cheap one for Russia also, it's a middle one. See, in India the place like Mumbai, I'm from Mumbai only. Mm-hmm. So in cities like Mumbai, yeah, 3,500 for nail art is like okay, not so bad. We are a studio for Mumbai. Yeah. We are like a studio for Mumbai. You should have. Yeah. Maybe one day. Yeah, I'll be co-partner. Okay. It's a deal. Okay. Yeah, it's a deal. And men's hair, you told 3,000 rubles. Yeah, yes. That's costly. That's costly. To be very honest, that's costly. Mm-hmm. So Daria, thank you so much for inviting me in your studio, and I wish you luck that your studio become world famous and you open branches all over the world. Yeah, thank you. Okay, bye. Take care. Thank you. Take care. Bye. इतने इत्तेफाक कैसे होते हैं? मतलब इतने जगह invitation.
अब मौके तो बनेंगे ही जब फेस ग्लो करेगा, ऑल थैंक्स टू मामा अर्थ विटामिन सी ऑयल फ्री फेस मॉइस्चराइजर। इसमें है गोटू कोला, जिसके वजह से आपके फेस पे जो डैमेज सेल है वो सारा रिपेयर हो जाता है। आप मेरे फेस पे क्लियरली देख सकते हो कितना ग्लो बढ़ गया है, बिकॉज सारा टॉक्सिन फ्री प्रोडक्ट है मामा अर्थ का, इसलिए मेरे को ये कंपनी बहुत पसंद है। ऊपर से इंडियन ब्रांड है, तो वोकल फॉर लोकल, और जितना ये प्लास्टिक यूज करती है ना उससे ज्यादा ये रिसाइकल करती है, तो एक और अच्छी बात है। और डिस्क्रिप्शन में लिंक है मामा अर्थ वेबसाइट की, जिसमें आप मेरा कोड डालोगे प्रतीक 2021 तो आपको 20% डिस्काउंट मिलेगा कोई भी परचेज पे। और इनके प्रोडक्ट्स दूसरी जगह पे भी अवेलेबल है, जैसे कि अमेजॉन, नाइका, पर्पल है, सारे लिंक डिस्क्रिप्शन में है। और जितना आप ऑर्डर करोगे उतनी बार ये ट्रीज प्लांट करेंगे। और इनके ऐप भी है iOS और Android, जिसके लिंक डिस्क्रिप्शन में है, अगर आप ऐप डाउनलोड करते हो तो आपको एक्स्ट्रा डिस्काउंट्स मिलेंगे। भाई ऐसा है ना कि कल का स्टोरी सुनाता हूँ कि कल मेरा पहला दिन था सेंट पीटर्सबर्ग, तो मैंने सोचा कि क्यों ना आज सेंट पीटर्सबर्ग की नाइट लाइफ में जाऊँ, आज पहले दिन ही नाइट लाइफ होकर आऊँ। और मैं गिम्बल वगैरह कुछ लेके नहीं गया था, बिकॉज मैं शूट के हिसाब से गया ही नहीं था बेसिकली, है ना। मैं इंजॉय करने गया था, मैं बोला शूट तो दूसरे दिन तीसरे दिन चौथे दिन भी कर सकता हूँ, सेंट पीटर्सबर्ग में 4-5 दिन हूँ, कोई दिक्कत नहीं है। तो कल ऐसे ही गया था, तो एक पब में गया था, फेसिस्ट पब या क्लब करके, तो वहाँ का ओनर मेरा दोस्त बन गया, बिकॉज वहाँ का ओनर लव्स इंडियन, मतलब उसको इंडियन इतने पसंद है कि वो क्रेजी हो गया, इंडियन, ओ माय गॉड। फिर बातों में मैंने बताया, तो उनको ये पता चला कि मैं यूट्यूबर हूँ, ट्रैवल यूट्यूबर हूँ, तो उन्होंने बोला कि यार थोड़ा शूट कर ले मेरा भी पब यार, ऐसा वैसा। मैं बोला यार भाई मैं कल आता हूँ, गिम्बल वगैरह लेके आता हूँ, है ना। तो बोले नहीं नहीं अभी कर लेना, और ड्रंक था वो बेसिकली, तो मैंने बोला ठीक है चलो। तो उसने अपने पार्टनर को बुलाया, बोला कि इसको थोड़ा टूर करा दे क्लब व्लब का, और थोड़ा कॉकटेल वॉकटेल पिला दे। तो अभी मैं आपको कल रात वाला भी सीन बताता हूँ कि बेसिकली कल रात को कैसे वो ओनर मेरा फ्रेंड बना था वो पब का वगैरह। हैव अ लुक। इंडिया एंड रशिया आर बेस्ट फ्रेंड्स, गुड फ्रेंड्स, बेस्ट फ्रेंड्स। राइट नाउ गाइस, मैं फेसिस क्लब के बाहर हूँ और ये है ओनर फेसिस क्लब के। तो चलिए देखते हैं फेसिस क्लब कैसा है, ताकि आप भी अगर सेंट पीटर्सबर्ग आओ तो फेसिस क्लब में जरूर आना। लेट्स गो, लेट्स गो। This is a cocktail bar, granny. Cocktail bar. Yeah. Okay. Okay, come on. Yeah, sure. We have our best cocktails with this is drink. Okay. Good for cocktail. It had been 3 months, right? Yeah. Opening. Yeah. 3 महीना ही हुआ है इस क्लब को खुले। दो पार्टनर है, Sumitri and what was his name? I forgot. Andrew. Andrew. Okay. Andrew. Andrew और Sumitri भाई ने खोला हुआ है क्लब, और वही काफ़ी सारी बातें हो रही रही कि इंडिया अच्छा है, ऐसा वैसा, गोवा ऐसा वैसा, बहुत बातें हो रही है, रशिया इंडिया भाई भाई। थोड़ा टाइम पास हो गया मेरा भी। उसके बाद वही पब में ये मोहतरमा बैठी थी, दारिया और उसकी फ्रेंड, तो दोनों लड़कियाँ वीकेंड्स को चिल मारने आई थी। सीधी बात है कि मंडे टू फ्राइडे काम करो, मेहनत करो, वीकेंड में चिल मारो, यही होती है लाइफ लगभग यहाँ पे। इनसे भी मुलाकात हुई, इनसे भी दोस्ती हुई मेरी। इन्होंने पूछा कि कहाँ से आए हो, मैं बोला इंडिया से, तो उन्होंने पूछा कि इंडिया वाले आ सकते हैं क्या, टूरिस्ट वीज़ा ऑन है क्या, रशियंस तो स्ट्रिक्ट है अभी इंडियंस के लिए। बोला ऐसा कुछ नहीं है मैडम, टूरिस्ट वीज़ा ऑन है इंडियंस के लिए, इंडियंस रशियंस गुड फ्रेंड्स। तो उसने बोला कि हाँ हाँ दैट आई नो। बोला हाँ, फिर बोली कहाँ रुके हो, मैं बोला नेवा नदी के वहाँ पे ही रुका हो। बोले कि वहाँ पे मेरा खुद का स्टूडियो है, आई एम दी ओनर ऑफ द स्टूडियो, फैशन स्टूडियो, जहाँ पे नेल आर्ट वगैरह होता है। तो उन्होंने पूछा कि हॉस्टल का नाम क्या है बेसिकली, फिर उन्होंने यंडेक्स मैप में हॉस्टल का नाम सर्च किया, बोले कि ये तो नज़दीक ही है, 2 मिनट ही है। बोला कि ऐसा है तो मैं आना चाहूँगा आपकी स्टूडियो, इज इट पॉसिबल। उन्होंने बोला एब्सोल्युटली पॉसिबल, आइए। मैं बोला ठीक है, तो कल पक्का आता हूँ आपके स्टूडियो में और शूट करूँगा। तो बस आज जैसे ही मैं तैयार वगैरह हो गया और फिर मैंने ब्रेकफास्ट वगैरह किया हॉस्टल में, तो दरिया को इंस्टाग्राम पे मैसेज कर लिया कि आ जाओ। उन्होंने बोला आ जाओ, पहुंच गया वहाँ पे और शूट कर लिया और आपके साथ अमेजिंग जगह शेयर कर ली। इन शॉर्ट में वीडियो एंड करते करते मैं इतना ही कहना चाहूँगा कि रशियंस लव्स इंडियंस, ठीक है। और आप भी उस चीज़ का लेकिन फ़ायदा मत उठाना, अगर बाई चांस कभी रशिया आओ तो प्लीज़ हमेशा ये ध्यान रखना कि इंडिया का नाम हमेशा ऊपर ही रखना। चीज़ें कोई ऐसी मत करना कि जिससे इंडिया का नाम
थोड़ा भी डाउन में जाए, है ना, तो हमेशा मेरी तो कोशिश यही रहती है कि कोई भी देश जाओ इंडिया का नाम ऊपर होना चाहिए, ताकि के नाइट क्लब्स वगैरह काफ़ी देशों में क्या है ना थोड़ा भेदभाव हो जाता है, रेसिज्म हो जाता है कि इंडियंस पाकिस्तानी अफगानिस्तान वालों को एंट्री देते नहीं है। तो बस अभी वही चीज़ है कि भाई इंडिया का नाम करने का है, मतलब दिमाग में हमेशा ये रहता है। खैर चलो हो गई काफ़ी सारी बातें, काफ़ी चीज़ें बता दी, रशियन लव्स इंडियंस ये हमेशा ध्यान रखना। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक्स अ लॉट फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। चलो हम एक ग्रोसरी स्टोर में जाते हैं सेंट पीटर्सबर्ग के और देखते हैं कि रेट्स वगैरह कैसे क्या है। तो थोड़ा मैं आपको बता ही देता हूँ एग्जांपल के साथ, ताकि कि आपको आइडिया है। देख लो 1100 रुपये का, अब मेरे को पता नहीं इंडिया के रेट से ज़्यादा है कि कम है, मेरे को कोई आइडिया नहीं है। उत्तरी मेरे को लगा टायर पंचर हो गया, पहले तो ऐसे ही लगा, लेकिन एकदम कुछ ज़्यादा ही ज़मीन से सटी हुई है ये गाड़ी वॉक्स वैगन की।